क्या आप जानते हैं हमें हिचकी क्यों आती है? जब पहली बार हिचकी आती है तो अक्सर लोगों के चेहरे पर एक मुस्कान आ जाती है। दूसरी बार हिचकी आने पर लोग इसे मजाक में ले लेते हैं, लेकिन जब ये लगातार आने लगती है तो परेशानी का कारण बन जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं आखिर हिचकी क्यों आती है? चले जानते हैं इस वीडियो में। हिचकी आपके शरीर के सबसे नीचे हिस्से डायाफ्राम से आनी शुरू होती है। ये फेफड़ों और पेट के बीच गुबंद के आकार की मांसपेशियां होती है। आमतौर पर जब हम सांस लेते हैं तो डायाफ्राम इसे नीचे की तरफ खींचता है। सांस छोड़ने पर यह वापस आराम की स्थिति में आ जाता है। डायाफ्राम एक तरीके से अपना काम करती है, लेकिन जब इसे दिक्कत आती है तो इसमें ऐंठन होने लगती है। इसकी वजह से हवा गले में अचानक रुक जाती है, जिसकी वजह से आवाज निकलने में दिक्कत आती है। वोकल कॉर्ड में अचानक आई इस रुकावट से हिच जैसी आवाज बाहर निकलती है। अब तो आप समझ ही गए होंगे हमें हिचकी क्यों आती है। ऐसी जानकारी जानने के लिए हमारे YouTube चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में।